अस्सलाम वालेकुम। ये जनाब आज हम आए हैं झेलम पे मछली के शिकार के लिए। ये हमारी डोरे लगी हुई हैं। ये पानी की सूरत हाल है। मौसम माशाल्लाह बहुत अच्छा हुआ है। रात को बारिश हुई है, अभी बादल बने हुए हैं। ये एक हमारे दोस्त डोर को फेंकने लगे हैं। ये ना डोर कास्ट की है, माशाल्लाह बहुत अच्छी थ्रो की है। रात को 7-8 बाइट हुए थे। बाकी बारिश आने की वजह से थोड़ा सा शिकार स्लो हो गया था। अभी सुबह हुई है तो देखें माशाल्लाह क्या हालात होते हैं। अभी बस थोड़ी देर पहले ही बारिश रुकी है तो अभी डोरे दोबारा लगाने लगी है। ये हमारे उस्ताद मोहतरम खड़े हैं, खान जिलानी साहब। बाकी सब दोस्तों से गुजारिश है कि